Hey guys, very good morning to all of you and welcome to Olive Board. I hope I'm audible and visible to all of you clearly. आवाज आ रही है मेरी? Sound clear है सारे लोगों को? चलिए start करेंगे session को. Discussion रहेगा current affairs के ऊपर. Good morning, good morning, good morning, very good morning. So 4th of January का current affairs discuss करेंगे guys. ठीक है, 3rd of Jan के MCQs रिवाइज हो जाएंगे आपके और 4th of January का करंट अफेयर्स डिस्कशन रहेगा. दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू डू टुडे इन दिस सेशन. आगे मूव करते हैं क्विकली. वैसे आप लोगों को मोटिवेशन की जरूरत नहीं पड़ती. आई फील लाइक यू गाइज आर ऑलरेडी मोटिवेटेड आफ्टर सीइंग द डिस्कशन ऑफ यू गाइज ऑन द टेलीग्राम ग्रुप्स. मुझे लगता है कि नहीं यार, बहुत मोटिवेशन है. Even these guys can transfer little motivation to other people as well. But still, it's my duty, responsibility to talk about something positivity in the morning, itself. So doing the same, it's always seems impossible until it is done. Har ek cheez tab tak hi tough lagti hai jab tak hum usko pura na kar le. I'll tell you, any of your friend who was struggling from long back to clear the banking examination. If they have recently cleared, this IBPS RRBPO mains or IBPS RRBPO clerk, now talk to them. I'm not saying because they got successful. When they achieved it, now they are feeling they can do something better. They can try for SBI now. They can try for RBI grade B now. So everything seems to be difficult or impossible until you are not achieving it. उसके बाद आपको लगता है यार इतना tough तो नहीं था, right? So guys, download the Olive Board application, subscribe the Olive Board YouTube channel if you are watching the session for the first time. So do not miss to subscribe the channel. आगे move करते हैं. GA Genius Telegram Group is the name of our Telegram group where you will be able to find all the PDF of mine. आपका SBI clerk का mains examination है. If you want the content support from my side, you will be able to get it on GA Genius Telegram group. ठीक है, होमवर्क क्वेश्चन चेक कर लेते हैं. क्वेश्चन नंबर 1 था, डीमोनेटाइजेशन ऑफ 500,000 रुपी बैंक नोट वर कंडक्टेड इन विच ईयर? 8th of November 2016. आपको याद होगा मित्रों, आज मध्यरात्रि 12 बजे से 500 रुपए 1000 रुपए के नोट क्या हो जाएंगे? चलना बंद हो जाएंगे. ये बोला था मोदी जी ने. सो दैट गाइज फ्रॉम मिडनाइट ऑफ 8th of November 2016, the notes of 500,000 rupee will become illegal tenders. तो legal और illegal tender की अगर मैं बात करूं, section 26 of RBI Act, ये अच्छे से याद रखिएगा, RBI Act 1934, section 26 of RBI Act 1934, this section define लीगल एंड इलीगल टेंडर ऑफ इंडिया. मतलब कि वो करेंसी जो सर्कुलेशन में रहेगी और वो करेंसी जो सर्कुलेशन से बाहर की जाएगी. ठीक है पुनीत बेटा, मैंने ऑलरेडी कल इसके ऊपर वीडियो बनाया है. इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द जनवरी, आई वुड सजेस्ट टू कवर द करंट अफेयर्स ऑफ टिल 8th of January एटलीस्ट. 15 को एग्जाम है, कम से कम एक हफ्ते पहले तक का करके जाए. बिकॉज हमने काफी बार एग्जाम्स में दो दिन तीन दिन पहले के भी क्वेश्चन देखे हैं. तो एटलीस्ट 7th to 8th of January तक का करंट अफेयर्स कवर करें. ठीक, चलो आगे मूव करें. सो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, व्हेन वाज द किसान विकास पत्र वाज लॉन्च्ड? इट वाज लॉन्च्ड इन द ईयर 1988. सो इट वाज लॉन्च्ड इन द ईयर 1988 अंडर द इंडियन पोस्ट डिपार्टमेंट. Recent change in the Kisan Vikas Patra, very important, rate of interest has been increased from 7% to 7.2%. पहले 7 था, अभी 7.2% हो गया. Maturity period, now it is 120 months. So previously it was 124, decreased to 123, from 123 decreased to 120. तो अभी आपका कितना है? 120 है. PPF, Public Provident Fund Account. Maturity period 15 years, cannot break before 15 years, rate of interest 7.1%, recently there is no change into it. Points सारे clear हैं, बढ़िया, सारे questions के point clear. अच्छा, same question आया था FCI exam में, बहुत बढ़िया. हमारे homework के questions definitely help करने वाले आने वाले exams में आपको. So these comments which you guys are writing here, it is not for me, it is for your own preparation. Harpreet,
परफेक्ट आंसर्स मैन। देन निशांत, निशांत आप बोल रहे थे कि डेली करंट अफेयर्स मत करिए, टीएनए में बेनिफिशियल नहीं होगा। डू नॉट थिंक अबाउट ओनली एसबीआई क्लर्क मेंस एग्जामिनेशन, देयर आर लॉट्स ऑफ अदर एग्जामिनेशन व्हिच यू गाइस आर गोइंग टू राइट इन द अपकमिंग डेज। तो मैं टीएनए का अगर पैटर्न चेंज कर दूं और मैं न्यूज डिस्कस करना बंद कर दूं तो वो सही नहीं होगा, ठीक है? डोंट वरी, अपार्ट फ्रॉम टीएनए आई विल बी कमिंग अप विद द सेशंस टू कवर द सिलेबस ऑफ योर एसबीआई क्लर्क मीन्स एग्जामिनेशन। मैं करवाऊंगा, सेशंस लूंगा, शॉर्ट वीडियोस, वन लॉन्ग सेशन, इट विल बी कवर्ड, ठीक है? चलो, नमन, अतुल, काव्या, श्रुतांशु, प्रार्थना, परफेक्ट आंसर्स गाइज, वेरी गुड। अभय, सुभाषीष, प्रियंका, पोच गेमिंग, आई थिंक ललित, शिवानी, करुणा, स्मिता, श्रुति, परफेक्ट आंसर्स गाइज, वेरी गुड। सचिन, सॉरी शैलेश, देन निवेका, द बैंकर, सबा, कनिष्क, नित्या, अंजलि, शुभानी, पुष्पा, छाबे, उर्मिला, गली एंड साइन। थैंक यू गाइज, थैंक यू फॉर योर ऑसम रिस्पॉन्सेज ऑन द हॉलीवुड यूट्यूब चैनल, थैंक्स अलॉट। लेट्स मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ स्टेप दैट सेंट्रल गवर्नमेंट टेक टू इंक्रीज द ओवरऑल अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट इन द मार्केट। मार्केट में क्रेडिट अवेलेबिलिटी इंक्रीज करने के लिए आरबीआई क्या करता है? मॉनिटरी पॉलिसी पर बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत पॉसिबिलिटी एग्जाम में आने के चांसेस, आइदर सेम और सिमिलर क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ स्टेप ऑफ सेंट्रल बैंक टू इंक्रीज द ग्रेटर इन्वेस्टमेंट इन द इकोनॉमी। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू अबाउट द डिमांड डिपॉजिट्स। तो ये आपके पास क्वेश्चन हो गए फ्रॉम द बैंकिंग अवेयरनेस। एसबीआई क्लर्क क्रांति बैच बाय आदित्य सर इज लाइव, शॉर्ट बैच, ऑल दो द वैलिडिटी विल बी 6 मंथ, सो यू विल बी एबल टू कवर पेड टीएनए फॉर द नेक्स्ट 6 मंथ। अगले 6 महीने तक आप इसमें पेड टीएनए की क्लासेस कवर कर पाएंगे, वैलिडिटी विल बी फॉर द 6 मंथ। दिस बैच आई हैव प्लांड एग्जैक्टली फॉर योर एसबीआई क्लर्क मीन्स एग्जामिनेशन 2022, जो आपका 15 जनवरी को होने वाला है। I am not saying I am going to cover the complete syllabus. I am simply saying you, I will be able to working on the perfect best possible revision. मैं फिर से रिपीट कर दूं, मैं किसी को प्रॉमिस नहीं कर रहा हूं कि मैं इसमें पूरा का पूरा कोर्स कंप्लीट करवाने वाला हूं। ऑल्दो आई हैव गिवन एवरीथिंग इन द फॉर्म ऑफ वीडियोज, वीडियोज में आपके पास सब कुछ है। इसमें बैंकिंग अवेयरनेस वीडियोज आर देयर, करंट अफेयर्स फ्रॉम अप्रैल टिल जनवरी टिल दिसंबर वीडियोज आर देयर, बट आई विल बी डूइंग अप्रोक्सीमेटली 15 to 20 लाइव सेशन इन टू दिस। मैं 15 से 20 लाइव सेशन करने वाला हूं 10 दिन में, एवरी डे 2 सेशन, टू डू द प्रॉपर रिविजन इन दिस बैच। तो इफ यू हैव आइडिया अबाउट जीए, इफ यू वॉन्ट टू रिवाइज विथ मी प्रॉपरली, गो फॉर दिस बैच। अनादर कंफ्यूजन, इफ यू हैव ऑलरेडी ऑप्टेड फॉर एनी कोर्स ऑफ आदित्य सर, जीए जीनियस बैच, जीए जीनियस प्रो बैच, द्रोना बैच, नो नीड टू सब्सक्राइब सेपरेटली फॉर दिस क्लास। मेरा एक भी कोर्स आपके पास एक्टिव है तो भी आप इस कोर्स को बाय ना करें, डोंट वेस्ट योर मनी। आई एम ऑलरेडी अवेलेबल विथ यू फॉर यू, ठीक है? मेरे पॉइंट समझ में आ गए होंगे, कोई पैसे वेस्ट ना करे। एनी वन एनी कंफ्यूजन, पिंग मी, टॉक टू मी, देन ओनली सब्सक्राइब द कोर्स। एमसीक्यू रिविजन फॉर एस बी आई पी ओ क्लर्क। चलिए, लेट सी द क्वेश्चन नंबर 1। अकॉर्डिंग टू द डेटा रिलीज बाय सेंटर फॉर मॉनिटरिंग द इंडियन इकोनॉमी, इंडियाज अनएम्प्लॉयमेंट रेट इन दिसंबर 2022 हैज इंक्रीज्ड 16 मंथ हाई टू हाउ मच परसेंट फ्रॉम 8.8% इन नवंबर। तो नवंबर में 8% था, अभी आपका कितना हो गया है, अभी आपका कितना हो गया, 8.3%, वेरी गुड। सो नाउ द अनएम्प्लॉयमेंट रेट इन इंडिया इन द मंथ ऑफ दिसंबर वाज 8.3%, हाईएस्ट इन हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट वाज इन हरियाणा, फॉलोड बाय राजस्थान एंड दिल्ली। डेटा वाज रिलीज्ड बाय सीएमआईई व्हिच इज अ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, वर्क एज द थिंक टैंक और अ कंसल्टेंसी फर्म, हेडक्वार्टर मुंबई, महेश व्यास सर इज द सीईओ। Which state government has signed the agreement with ADB Asian Development Bank for the power project of 2,275 करोड़ रुपए recently? Power project production के लिए 2,275 करोड़ रुपए का loan agreement अभी किस state ने sign किया? Correct answer है त्रिपुरा। So त्रिपुरा signed recent agreement with the Asian Development Bank to
to invest the money in the power sector. Next, SBI Card partnered with which bank to launch the co-branded credit card for the banking customers recently? So, SBI Card collaborated with Punjab and Sind Bank. They are planning to launch SBI Card, that is P, that is पंजाब सिंध बैंक. पीएसबी का मीनिंग यहां पर पब्लिक सेक्टर बैंक नहीं है, मेरे मुंह से भी वही निकल रहा था. यहां पर है पंजाब एंड सिंध बैंक. पंजाब एंड सिंध बैंक एसबीआई कार्ड एलीट प्राइम एंड सिंपली सेव एसबीआई कार्ड. सो दीज आर द कार्ड विच दे आर प्लानिंग टू लॉन्च टू द कस्टमर्स. ठीक है, आगे आ जाओ. नेक्स्ट है आपके पास, आईडीबीआई म्यूचुअल फंड हैज साइंड एग्रीमेंट. आईडीबीआई म्यूचुअल फंड हैज साइंड एग्रीमेंट विथ एलआईसी म्यूचुअल फंड टू ट्रांसफर इट स्कीम टू आईडीबीआई ऑफ आईडीबीआई म्यूचुअल फंड टू एलआईसी. तो आईडीबीआई म्यूचुअल फंड की सारी स्कीम्स एलआईसी म्यूचुअल फंड को ट्रांसफर कर दी जाएंगी. इट इज अ टाइप ऑफ मर्जर, यू कैन से दैट मर्जर ऑफ आईडीबीआई म्यूचुअल फंड इनटू एलआईसी म्यूचुअल फंड. एलआईसी टुक ओवर आईडीबीआई बैंक इन विच ईयर? एलआईसी ने आईडीबीआई बैंक को कब टेक ओवर किया था? 2019 व्हेन आईडीबीआई वॉज प्राइवेटाइज्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. तो एलआईसी ने क्या किया था, इसको टेक ओवर किया था ऑन द ऑर्डर ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ठीक है, तो अभी ये मर्जर हो रहा है. ऑलरेडी द न्यूज हैज बीन डिस्कस्ड इन डिटेल यस्टरडे. रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हैज रिटेन एसबीआई, आईसीआईसीआई एंड एचडीएफसी बैंक एज डोमेस्टिक सिस्टमेटिकल इंपॉर्टेंट बैंक फॉर द ईयर 2021. आरबीआई स्टार्टेड डिस्क्लोजिंग द नेम ऑफ डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट लिस्ट इन विच ईयर? कब आरबीआई ने शुरुआत करी थी डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स का लिस्ट लॉन्च करने की? सो करेक्ट आंसर इज 2015. विच ईयर? 2015. सो 2nd of January 2023 आरबीआई केम अप विद द नेम ऑफ डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक अगेन. ऑल्दो नो न्यू बैंक हैव बीन इंक्लूडेड इनटू दिस लिस्ट, देयर आर ओनली थ्री बैंक्स. डिड यू रिमेंबर द नेम ऑफ थ्री डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट इंश्योरर्स, जो इंश्योरेंस कंपनीज है इंडिया में जो इसी कैटेगरी में आती है डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट इंश्योरेंस के कैटेगरी में? कौन सी कंपनीज हैं और विच ऑर्गेनाइजेशन इज गिविंग द नेम ऑफ डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट इंश्योरर्स, उनका नाम बताइएगा. सो आरबीआई स्टार्टेड दिस लिस्ट इन द ईयर 2015. एसबीआई वॉज इंक्लूडेड इन दिस लिस्ट सेम ईयर 15. देन आईसीआईसी बैंक 16 में, एचडीएफसी बैंक 17. सो दीज आर द ईयर्स When these banks were included into it. ठीक है, जीआईसी है, ओके, जनरल इंश्योरेंस कंपनी, ठीक है, एनआईसी, एलआईसी, परफेक्ट यार. एंड विच ऑर्गेनाइजेशन इज गिविंग द नेम? या विच ऑर्गेनाइजेशन इज गिविंग द नेम ऑफ द इंश्योरर्स, डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट इंश्योरर्स? नेम्स गिवन बाय IRDAI, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, नॉट आरबीआई. आरबीआई नहीं दे रहा है वो नाम, कौन दे रहा है? IRDAI दे रहा है. पॉइंट क्लियर. नेक्स्ट क्वेश्चन, वेटरन लेफ्ट विंग ब्राजीलियन लीडर ल्यूज इनको लूला डा सिल्वा, कल मैंने नाम डिस्कस किया था आप लोगों के साथ, लूला डा सिल्वा सॉन एज विच नंबर ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ ब्राजील फॉर थर्ड टाइम. सो ही बिकेम द प्रेसिडेंट थर्ड टाइम, बट ओवरऑल ही बिकेम 39th प्रेसिडेंट ऑफ ब्राजील. यही सेम टू सेम पैटर्न एग्जाम में फॉलो होता है क्वेश्चन का, कंफ्यूजिंग पैटर्न. We are thinking about the name, they will be asking the name, they will be, but the question will be based on number. ठीक है, so Lula da Silva, 39th president of Brazil, 1st of January 2023, he took charge for the third time. Capital is real, currency is, capital is Brasilia, currency is real. Air Marshal Pankaj Mohan Sinha sir assumed charge as the Indian Air Force Western Command on 1st January 2023. It was set up on 8th of October 1932. So 8th of October 1932 में commissioned हुआ था आपका Western Command of Indian Air Force. ठीक, 1934. So Indian Air Force and its commands formed on 8th of October 1932 under the Ministry of Defence. And at present, Air Chief Marshal is Mr. Vivek Ram Chaudhary, sir. तो अभी करेंट में आपके Air Chief Marshal विवेक राम चौधरी. क्लियर. नेक्स्ट वन, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी विल एड्रेस विच एडिशन ऑफ इंडियन साइंस कांग्रेस ऑन 3rd of January वाया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग. तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के
ये जो इंडियन साइंस कांग्रेस है इसको कौन से एडिशन का ये होस्ट करने वाला है? 108th, चलो मान लिया, आंसर लगा दिया। टेल मी द नेम ऑफ सिटी इन विच सिटी 108th इंडियन साइंस कांग्रेस विल बी कंडक्टेड। सिटी का नाम बताओ जरा। पक्का नागपुर है, बेंगलोर है? नागपुर लिख रहे हैं। ओके, लेट्स सी द आंसर। 108th एडिशन कंडक्टेड इन नागपुर, दैट इज महाराजा नागपुर यूनिवर्सिटी। ठीक। सेवंथ एडिशन, 107th एडिशन वॉज कंडक्टेड इन बेंगलुरु कर्नाटका। दिस ईयर थीम इज साइंस टेक्नोलॉजी फॉर द सस्टेनेबल डेवलपमेंट विद द वुमेन एम्पावरमेंट। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थीम गाइस, तो थीम पर जरूर याद रखिएगा। दैट द थीम इज साइंस एंड टेक्नोलॉजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट फॉर वुमेन एम्पावरमेंट। अनदर पॉइंट, दिस इंडियन साइंस कांग्रेस स्टार्टेड फ्रॉम 1914, सो बिफोर इंडिपेंडेंस इट वॉज स्टार्टेड। विच सिटी टू बिकम द इंडिया फर्स्ट सिटी हैव 100% सीवर फैसिलिटी इन मे 2023, अनाउंस्ड बाय द आई टी, अर्बन आई टी डेवलपमेंट मिनिस्टर ऑफ द स्टेट। सो करेक्ट आंसर इज हैदराबाद। हैदराबाद सिटी ऑफ तेलंगाना विल बी 100% सीवर फैसिलिटी सिटी बाय मे 2023। फॉर दिस स्टेट गवर्नमेंट हैज डन द एक्सपेंडिचर ऑफ 3,800 करोड़ रुपए अप्रोक्सीमेटली। सो 3,800 करोड़ का एक्सपेंडिचर इसके ऊपर किया स्टेट गवर्नमेंट ने। ठीक, आगे आ जाओ, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। हॉकी हरियाणा वुमेन टीम खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 अंडर 18 क्वालिफायर टाइटल आफ्टर डिफीटिंग विच स्टेट बाय 2-0 एट फाइनल भुवनेश्वर ऑन 30th ऑफ दिसंबर 2022। सो हरियाणा हॉकी टीम ने जीत लिया खेलो इंडिया यूथ गेम्स। ठीक है, विनर कौन है? हॉकी हरियाणा, और हरियाणा टीम ऑफ हॉकी, वुमेन्स हॉकी, दे वॉन इट बाय डिफीटिंग विच स्टेट। किस स्टेट को डिफीट किया है? बफरिंग का इश्यू तो नहीं होना चाहिए बेटा। करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश। सो फाइनल मैच हरियाणा वॉन एंड डिफीटेड मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश वॉज द रनर अप। रनर अप उड़ीसा स्टेप डाउन टू क्लेम थर्ड पोजीशन। सो उड़ीसा वॉज ऑन थर्ड पोजीशन बीटिंग झारखंड। झारखंड वॉज ऑन फोर्थ पोजिशन। सो आपके जो टॉप प्लेयर्स हो गए, आप सॉरी टॉप आपके जो टीम्स हो गए, दैट इज हरियाणा फर्स्ट, मध्य प्रदेश सेकंड, उड़ीसा थर्ड, झारखंड इज फोर्थ। तो ये चार पॉइंट हो गए। द नेक्स्ट वन, खेलो इंडिया यूथ गेम वुमेन विल बी हेल्ड इन मध्य प्रदेश। तो अगला एडिशन कहां पर होगा? मध्य प्रदेश। यहां पर अवार्ड्स भी डिस्ट्रीब्यूट हुए, दैट इज बेस्ट गोलकीपर कविता फ्रॉम हरियाणा, बेस्ट डिफेंडर योगिता वर्मा मध्य प्रदेश, बेस्ट मिडफील्डर मनीषा फ्रॉम हरियाणा, बेस्ट स्ट्राइकर भूमशिखा साहू फ्रॉम मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश हरियाणा के प्लेयर्स थे जिनको बेस्ट प्लेयर्स के अवार्ड की कैटेगरी में रखा गया। पॉसिबिलिटी एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे चले, हाँ, नेक्स्ट एडिशन कहां पर होने वाला है? मध्य प्रदेश में। इन हॉकी विच स्टेट क्लिंच बाय डिफीटिंग उड़ीसा 5-6 इन खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 मेंस अंडर 18 क्वालिफायर टाइटल भुवनेश्वर ऑन 30th ऑफ दिसंबर। अभी देखो यहां पर मेंस कैटेगरी में पूछ रहा है कौन सा टीम जीता है। इन द मेंस कैटेगरी मध्य प्रदेश वॉन इट। सो जामिर मोहम्मद वॉज द स्टार ऑफ फाइनल स्कोरिंग द हैट्रिक, वाइल अली अहमद मोहम्मद जैद खान द कैप्टन अंकित पाल स्कोर्ड 1-1 गोल ईच फॉर द मध्य प्रदेश। सो मध्य प्रदेश वॉन अंडर 18 मेंस कैटेगरी टाइटल इन खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 कंडक्टेड इन ओडिशा। अभी यहां पर जो अवार्ड्स थे, बेस्ट गोलकीपर रवि फ्रॉम हरियाणा, बेस्ट डिफेंडर सुंदरम रजवावत फ्रॉम मध्य प्रदेश, मिडफील्डर प्रेम दयाल गिरी उड़ीसा, बेस्ट स्ट्राइकर अली अहमद फ्रॉम मध्य प्रदेश। तो ये पॉइंट हो गया। नेक्स्ट है इलेक्शन कमीशन। स्पीड पकड़ेंगे गाइस। इलेक्शन कमीशन हैज स्टार्टेड मिशन 929 इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट रिसेंटली। करेक्ट आंसर इज त्रिपुरा। द रीजन वॉज इलेक्शन कमीशन इज ट्राइंग टू इंक्रीज द वोटिंग शेयर मोर देन 92%। तो 92% से इंक्रीज करना इनको वोटिंग शेयर, दैट इज वाई दे आर ट्राइंग फॉर दिस इनिशिएटिव। मिशन का नाम याद रखिएगा, मिशन नेम इज मिशन 929। 929 इज द नेम ऑफ मिशन। मिनिस्टर ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट हाईवे नितिन गडकरी इनॉग्रेटेड द फर्स्ट फेज ऑफ न्यू दौरी ब्रिज इन विच स्टेट ऑन 29
9th ऑफ दिसंबर 2022, तो 29th ऑफ दिसंबर को ज्वारी पुल जो है या ज्वारी ब्रिज, इसको किस स्टेट में इनॉग्रेट किया गया? करेक्ट आंसर है गोवा। सो दिस इज द सेकेंड लार्जेस्ट केबल स्टे ब्रिज इन इंडिया, दूसरा सबसे बड़ा केबल स्टे ब्रिज है इंडिया का ये। द ब्रिज बिल्ट ओवर जौरी रिवर इन द स्टेट ऑफ गोवा, तो गोवा में इसको बनाया गया है। अगला पॉइंट देखें, अकॉर्डिंग टू द ब्लूमबर्ग बिलियनेयर इंडेक्स, टेस्ला चीफ सीईओ एलन मस्क बिकेम द ओनली पर्सन इन द हिस्ट्री टू लूज हाउ मच फ्रॉम द नेटवर्थ, मतलब सबसे अमीर से सबसे ज्यादा पैसे खोने वाले, सबसे ज्यादा लॉस में जाने वाले पर्सन बने हैं इन द हिस्ट्री ऑफ वर्ल्ड। करेक्ट आंसर, ही लॉस्ट 200 बिलियन, 200 बिलियन इन्होंने लूज कर दिए। सो रिसेंटली एक्वायर्ड द माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म ट्विटर एट 44 बिलियन, वॉज द सेकेंड पर्सन टू अमास ओवर 200 बिलियन आफ्टर जेफ बेजो। 200 बिलियन जितना तो जेफ इन्हीं ने खोया है। एंड नाउ मस्क वेल्थ डिक्लाइन टू 137 बिलियन, अभी इनका जो जो इनका जो वो है वेल्थ है वो डिक्लाइन होके 137 बिलियन पर आ गया है। ठीक है, 137 का इनका बिलियन हो गया, वो हो गया है, मतलब प्रॉपर्टीज हो गए टोटल। चलो भाई आते हैं न्यूज पर, आ जाइए न्यूज पर, थोड़ा सा गले को आराम मिला मेरे, एमसीक्यूज में ज्यादा एफर्ट्स लगते हैं, न्यूज थोड़ा आराम से चली जाती है। इंडियाज मैन्युफैक्चरिंग आउटरीच आउटपुट रीचेस टू 13 मंथ हाई इन दिसंबर, मतलब कि प्रोडक्शन की बात हो रही है, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द जीडीपी ऑफ द नेशन। सो इफ द मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट इज हाई, जीडीपी ऑफ द नेशन विल बी बेटर, सो दैट इज व्हाट इज रिक्वायर्ड। मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट इज हेल्पफुल इन मल्टीपल केसेस, मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट इज द इंडिकेशन ऑफ हाई जीडीपी रेट, मोर रिक्वायरमेंट इन द मार्केट, हाई डिमांड इन द मार्केट, इट इज द इंडिकेशन दैट इन्फ्लेशन रेट मे इंक्रीज अगेन, इट इज द इंडिकेशन डिमांड इज हाई इन द मार्केट, पीपल हैव मनी, सो जॉब जॉब्स मे इंक्रीज इन द मार्केट, सो एम्प्लॉयमेंट को भी इंक्रीज करने की इंडिकेशन देता है आपका मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट। मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट वॉज ऑन 13 मंथ हाई इन द मंथ ऑफ दिसंबर। अकॉर्डिंग टू S&P ग्लोबल इंडिया मैन्युफैक्चरिंग परचेसिंग मैनेजर्स इंडेक्स, दैट इज कॉल्ड PMI इंडेक्स, 57.8% इन दिसंबर फ्रॉम 55 पॉइंट इन नवंबर, तो मैन्युफैक्चरिंग जो है वो 57.8 पर आ गया इन दिसंबर फ्रॉम 55.7 इन नवंबर, तो ये 13th मंथ हाई डेटा था, इट वॉज द हाइएस्ट इन द लास्ट 13 मंथ। ठीक है, द रीजन फॉर द फास्टेस्ट इंप्रूवमेंट नाउ सीइंग इन द बिजनेस एक्टिविटीज इन द लास्ट 2 ईयर्स, तो बिजनेस एक्टिविटीज जो है वो बेटर कर रही है फ्रॉम द लास्ट 2 ईयर्स। द लैंग्वेज ऑफ परचेसिंग मैनेजर इंडेक्स स्कोर 50 मीन्स एक्सपांशन, वाइल बिलो 50 मीन्स कॉन्ट्रेक्शन, अगर 50 के नीचे होता है मतलब कि आपका जो जीडीपी है या प्रोडक्शन है वो डिक्रीज हो रहा है और 50 के ऊपर इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, चलिए जस्ट गिव मी अ सेकेंड टाइम, यू गाइज कैन रीड द सेकेंड न्यूज, जस्ट गिव मी अ 1 मिनट टाइम गाइस।
Sorry, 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 sorry. I forgot, just forgot to unmute myself. Sorry. Yeah, sorry. I was saying my kid was crying, so I went quickly just to check him. Is everything fine? It is okay, right? So the news was important. I have almost discussed the news. I am repeating it again. Captain Shiva Chauhan, the first woman officer to be operationally deployed in the Siachen. I was saying that previous year we have seen the question regarding the woman empowerment, or you can say that the woman deployment in the defense forces, the achievements of women in the defense forces. Based on that, we have seen the lots of questions in the previous examination last year. So this year there is a big possibility you may get this question in the exam. Be exam centric or for the interviews. Girls do get such questions during the interview that have you heard about? Can you tell me about the recent न्यूज ऑफ गर्ल्स अचीवमेंट इन द डिफेंस फोर्सेस? तो आपसे पूछे जा सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस इंटरव्यू में भी. तो थोड़ा सा याद रखिएगा इन पॉइंट्स को, ठीक है? मैराथन कब शेड्यूल है? अभी कोई डेटा नहीं है बेटा कि मैराथन कब करेंगे. करेंगे 1 या 2 दिन पहले, मैक्सिमम 1 डे 2 डेज बिफोर, नॉट मोर देन दैट. 15 को एग्जाम है, आप मान लीजिए 13 या 14 को होगा, उससे पहले नहीं होगा मैराथन. ठीक, आगे आ जाए. हाँ चलो, ये पॉइंट हो गया. शिवा चौहान फर्स्ट वुमेन ऑफिसर डिप्लॉयड इन द हाईएस्ट बैटल ग्राउंड इन द वर्ल्ड, दैट इज कॉल्ड सियाचिन ग्लेशियर. एंड अपॉइंटेड एज विच पोस्ट? कुमार पोस्ट इसको बोला जाता है. लोकेटेड इन काराकोरम रेंज, तो काराकोरम रेंज में लोकेटेड है. एंड द पोस्ट इज कॉल्ड कुमार पोस्ट. अगला पॉइंट देखें, नेक्स्ट वन. डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह टेक ओवर द चार्ज ऑफ सेक्रेटरी जनरल ऑफ एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन. एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन क्या है ये? एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन इज अ इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ 32 मेंबर्स ऑफ एशिया पैसिफिक रीजन. तो एशिया लेवल पर जो इलेक्शंस एंड द प्रोसेस ऑफ इलेक्शन दैट इज मॉनिटर्ड बाय दिस ऑर्गेनाइजेशन. ये ऑर्गेनाइजेशन आपका वहां पर मॉनिटर करता है. पॉइंट समझ में आया? हाँ, पॉइंट समझ में आया. सो इंटर इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ 32 मेंबर, 32 कंट्रीज विच इज वर्किंग ऑन द इलेक्शन प्रोसेसर टू ऑब्जर्व एंड रेक्टिफाई द इलेक्शन प्रोसेसर्स ऑफ द कंट्रीज एट एशिया लेवल. द हेडक्वार्टर इज लोकेटेड इन बैंकॉक थाईलैंड. हेडक्वार्टर का बैंकॉक थाईलैंड में है. सेक्रेटरी जनरल हैज बीन अपॉइंटेड फ्रॉम इंडिया. नाउ डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह सर इज द नेम ऑफ सेक्रेटरी जनरल ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन. सो ही विल बी होल्डिंग द पोजिशन फॉर नेक्स्ट 4 ईयर्स. अगले 4 साल तक ये पोजिशन होल्ड करेंगे, फ्रॉम 23 to 27. आगे आते हैं, बुक्स एंड ऑथर्स के कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं सर. बुक्स एंड ऑथर्स, मैं कोशिश कर रहा हूं बुक्स एंड ऑथर्स आपका कवर होते हुए चले. सो डू नॉट वरी, अगर कोई मिस भी होगा तो वो एमसीक्यूज में कवर हो जाएंगे. द वर्ल्ड अ फैमिली हिस्ट्री ऑफ ह्यूमैनिटी, सेमन सेबच मॉन्टेफॉय, अ ब्रिटिश हिस्टोरियन. सेमन सेबाज, यू कैन रिमेंबर द नेम, सेमन सेबाज ब्रिटिश हिस्टोरियन. रीसेंट बुक वॉज द वर्ल्ड अ फैमिली हिस्ट्री ऑफ ह्यूमैनिटी. इन द इंटरव्यू विच ही वॉज गिविंग टू इंडियन हिस्टोरियन, इंडियन हिस्टोरियन मनु एस पिल्ले. तो एक ब्रिटिश हिस्टोरियन है जिनका नाम है सेमन सेबाज. ये इंटरव्यू दे रहे थे किसको? एक इंडियन हिस्टोरियन को, मनु एस पिल्ले जी को. ड्यूरिंग दिस कॉन्वर्सेशन, ड्यूरिंग दिस इंटरव्यू, सेमन सेबज वॉज टॉकिंग अबाउट गिविंग द डिटेल्स अबाउट हिज रीसेंट बुक. वॉट इज द नेम ऑफ दैट बुक? बुक नेम इज द वर्ल्ड अ फैमिली हिस्ट्री ऑफ ह्यूमैनिटी. इन दिस बुक ही हैज रिटन अबाउट द बिग फैमिलीज इन द वर्ल्ड हैव हैड इम्पैक्ट ओवर द हिस्ट्री एज वेल एज करेंट एंड फ्यूचर. तो इन इन ऐसी फैमिलीज के बारे में इन्होंने डिस्कस किया हुआ है. फ्रॉम इंडिया ही हैज रिटन अबाउट मुगल्स. तो भारत से इन्होंने मुगलों के बारे में लिखा है इस बुक में. ठीक है, तो बुक्स एंड ऑथर्स की कैटेगरी में ये पॉइंट हो गया. प्रियंका, वो मैं इस वीकेंड पर करवाऊंगा. आई थिंक आई विल बी एबल टू डू इट ऑन दिस संडे. सो 21st to 31st जीए जीनियस विल बी ऑन दिस संडे मोस्ट प्रोबेबली. फॉर्मर आईएएस ऑफिसर काकी माधव राव has authored a new book titled Breaking Barrier, the story of Dalit Chief Secretary. Breaking Barrier, the story of Dalit Chief Secretary. So book address the detail of the dynamic of the civil servant at the ground of
फिलिंग द गैप्स नॉलेज अबाउट द माइक्रो पॉलिटिक्स एंड गवर्नेंस। सिंपल कर लेते हैं, पहले आप नाम याद करो, काकी माधव राव। काकी माधव राव बोर्न इन आंध्र प्रदेश, ही वॉज बोर्न इन कृष्णा डिस्ट्रिक्ट ऑफ आंध्र प्रदेश इन द ईयर 1939 एंड ही रिटायर्ड फ्रॉम द पोजिशन ऑफ चीफ सेक्रेटरी ऑफ आंध्र प्रदेश इन द ईयर 1962 ही क्वालिफाइड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर। ही वॉज दलित एंड आफ्टर दैट हाउ ही हैज अचीव्ड द पोजिशन ऑफ चीफ सेक्रेटरी, how much difficulty he has faced to clear the IAS examination, what was the barriers in the education, all these things were written in this book. So motivational book hai ek tarike ka, jahan par inhone apni journey, apni life likhi hui hai. Pehla chapter tha the village story, iska pehla chapter hai the village story, where he was telling about the village where he was staying, the facilities available, and after that all the incidences. Theek hai, point clear. So ye books and authors ka point ho gaya. आगे मूव करते हैं। सो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह इनॉग्रेट्स सियोम ब्रिज इन अरुणाचल प्रदेश। सियोम ब्रिज अलोंग विथ 27 अदर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट कंप्लीटेड बाय बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन इन अरुणाचल प्रदेश ऑन 3rd of January। द ब्रिज कंस्ट्रक्टेड एट द कॉस्ट ऑफ 724 crore rupees। These projects, bridge and these projects constructed the cost of 724 crore rupees, and along with the Chinese border of Ladakh and Arunachal Pradesh, these infrastructure project has been done. देखो चाइना बहुत टाइम से एक्सपांशन और इंफ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी इंप्लीमेंट करता है एट द बॉर्डर एरिया। सो इफ विल चेक द इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ चाइना इन द बॉर्डर एरिया, इट इज एक्सट्रीमली गुड. Now India realized that until unless we will not be working of infrastructure in the border area, it will not be good for us. So India started working. That is why these types of inauguration and construction news are there nowadays. So Siom Bridge inaugurated in which state? Arunachal Pradesh. Inaugurated by whom? Defense Minister Rajnath Singh. 2 point आपके यहाँ पर बनेंगे. President Murmu, Draupadi Murmu ma'am. इनॉग्रेटेड संविधान उद्यान. संविधान मीन्स कॉन्स्टिट्यूशन, उद्यान मीन्स गार्डन. सो संविधान उद्यान, कॉन्स्टिट्यूशन गार्डन. नॉट ओनली वन थिंग, संविधान उद्यान, मयूर स्तंभ, नेशनल फ्लैग पोस्ट, स्टेच्यू ऑफ महात्मा गांधी एंड महाराणा प्रताप एट राजभवन इन जयपुर. सो राजभवन जयपुर राजस्थान. President Draupadi Murmu has inaugurated multiple things. One of them will come in examination. Ek direct question aa jayega. Samvidhan Udyan recently inaugurated in Jaipur, Rajasthan. It was inaugurated by whom? Samvidhan Udyan was recently inaugurated by President Draupadi Murmu in which of the following city? To is tarike se ghuma kar ek question aapse puch lega. Theek hai. She also laid down the foundation stone of 1000 megawatt of सोलर पावर प्रोजेक्ट ऑफ SJVN लिमिटेड. तो 1000 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट भी इन्होंने क्या किया, अभी रिसेंटली फाउंडेशन स्टोन ले डाउन किया. नेक्स्ट है, हाइड्रोजन ब्लेंडेड पीएनजी प्रोजेक्ट स्टार्टेड इन इंडिया. इट इज इंडियाज फर्स्ट, इंपॉर्टेंट बनेगा, इंडियाज फर्स्ट ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडेड प्रोजेक्ट इनॉग्रेटेड एट कवस गुजरात. इट इज सेटअप बाय एनटीपीसी, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन ने इसको इंप्लीमेंट किया है. एंड विद द सपोर्ट ऑफ दिस कुकिंग गैस विल बी प्रोवाइडेड और ऑल टाइप ऑफ पावर्स विल बी प्रोवाइडेड विद द हेल्प ऑफ हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन इन द पाइप्ड नेचुरल गैस फॉर्मेट एट एनटीपीसी कवास टाउनशिप. तो एनटीपीसी ने अपनी टाउनशिप में भी इसको प्रोवाइड किया है. ग्रीन हाइड्रोजन रिफर्स टू द ब्रेकिंग ऑफ वाटर मॉलिक्यूल इनटू द हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स एंड ऑक्सीजन यूजिंग द रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी. तो हाइड्रोजन आपका क्लीन एनर्जी है, रिन्यूएबल एनर्जी है, वी नो दिस थिंग. नाउ दिस एनर्जी विल बी यूज इन द पाइप्ड फॉर्मेट फॉर द कुकिंग पर्पस एट द होम एंड रिसेंटली द प्रोजेक्ट स्टार्टेड बाय एनटीपीसी इन गुजरात. नेक्स्ट है मोइल. अभी रिसेंटली न्यूज सुना था आपने मोइल का, who has been appointed as the CMD of Moil. Moil ka CMD kon appoint hua hai abhi recent time mein. So Moil registered
record production in December 2022. MOIL has registered the best December production, 141,000 ton of manganese ore in December 2022. MOIL registered 18% increment in the production in November 2022 as compared to the November 2022. तो प्रोडक्शन ज्यादा हुआ है. सेकंड क्वेश्चन यहां पर ये था कि मॉयल के सीएमडी अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं मिस्टर अजीत कुमार सक्सेना सर. मॉयल विच इज अ मिनी रत्ना कैटेगरी वन कंपनी, फर्स्ट कैटेगरी की कंपनी है मिनी रत्ना में, एंड वर्क अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ स्टील गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में काम करती है. हेडक्वार्टर इज लोकेटेड इन नागपुर महाराष्ट्र. दिस कंपनी इज होल्डिंग द मैग्नीज ओर इन टू स्टेट्स, मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र. तो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में जो कोर है मैग्नीज ओर्स हैं उनको ये मैनेज कर रहे हैं. तो स्टील प्रोडक्शन इससे होता है. 11 माइंस दिस कंपनी इज मैनेजिंग इन मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र एट प्रेजेंट. नेक्स्ट है अगला पॉइंट. अजीत कुमार सक्सेना करेक्ट था आप लोगों का आंसर. मैं नेक्स्ट न्यूज पर मूव कर रहा हूं. पीएम मोदी लॉन्चेस वर्ल्ड लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज फ्रॉम वाराणसी टू आसाम. देखो वाराणसी से आसाम के लिए रिवर क्रूज इनॉग्रेट किया है, किया जाए. इट विल बी स्टार्टेड, नॉट स्टार्टेड येट, इट विल बी स्टार्टेड सून. सो इट विल बी स्टार्टेड बाय इनॉग्रेटेड बाय पीएम मोदी. वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट क्रूज होगा, दैट इज रिवर क्रूज, नदी पर चलने वाला. सो इट विल बी इन द मेनली इन द गंगा रिवर. एंड द बेस्ट पार्ट इज व्हाइल गोइंग फ्रॉम उत्तर प्रदेश टू आसाम, दिस क्रूज विल पास फ्रॉम बांग्लादेश. तो ये बांग्लादेश मतलब इंटरनेशनल बॉर्डर से होते हुए जाएगा. तो वाराणसी इन उत्तर प्रदेश टू डिब्रूगढ़ इन आसाम वाया बांग्लादेश ऑन 13th of January 2023 इट विल बी इनॉग्रेटेड. इट विल कवर 4,000 किलोमीटर अलोंग विद 27 रिवर सिस्टम्स इंक्लूडिंग गंगा, भागीरथी, हुगली, ब्रह्मपुत्र, वेस्टल कोस्टल कैनाल इन 50 डेज. 50 दिन का टाइम लेगा ये, ठीक है. इफ यू वॉन्ट टू प्रिपेयर वेल एंड यू फील लाइक यार घूम भी लेते हैं और पढ़ाई भी कर लेते हैं, 50 दिन में कहीं नहीं निकलूंगा, अपने कमरे में रहूंगा, एक ही जगह पर रहूंगा. अच्छी जगह है, खर्चा बहुत होगा. सो क्रूजेज आर वेरी वेरी कॉस्टली, राइट. बहुत ज्यादा कॉस्टली होते हैं क्रूज. सो गंगा विला क्रूज विल स्टार्ट फ्रॉम वाराणसी टू डिब्रूगढ़ वाया बांग्लादेश. बांग्लादेश विल कवर 1,100 किलोमीटर रूट बिफोर एंटरिंग इन टू इंडिया अगेन. तो बांग्लादेश में कितना टाइम लगेगा, 1,100 किलोमीटर टोटल, ये 4,000 किलोमीटर का जर्नी होगा, ठीक. मतलब अच्छा एक्सपीरियंस हो सकता है सर, अच्छा एक्सपीरियंस हो सकता है, ठीक. नेक्स्ट वन, 50 इलेक्ट्रिक बसेस लॉन्चेस इन दिल्ली टू सपोर्ट फेम प्रोजेक्ट. व्हाट इज फेम? Faster adoption and manufacturing of electric vehicles. Can you guys quickly write this FAME project was launched in which year? कब लॉन्च हुआ था FAME project? बताओ जरा. चेक कर लेता हूँ थोड़ा सा, किसी को याद हो. पहले कई बार डिस्कस कर चुका हूँ FAME project. This is not the first time I am discussing the FAME project. पहले तो बजट में भी, जो पुराने बच्चे उन्होंने मुझसे बजट में भी डिस्कशन किया होगा FAME से रिलेटेड. So FAME India Phase 2 scheme. 50 electric buses launched in Delhi. With support of government, FAME India Phase 2 of Ministry of Heavy Industry. ये एक बड़ा important question होता है, पहले भी आ चुका है. FAME project implemented in India under which of the following ministry? तो उसमें पहला option दे देते हो, Ministry of Renewable, New and Renewable Energy, जो कि गलत होता है. Answer है Ministry of Heavy Industry. 10,000 करोड़ रुपए was the budget allocation for the year. For the duration of 3 year under FAME 2. FAME 2 में जो है वो 3 साल के लिए 10,000 करोड़ का बजट एलोकेशन इसमें किया गया था. एंड 3,500 अप्रोक्सीमेटली इलेक्ट्रिक बसेस वर प्लान टू बी डिप्लॉयड. एज ऑफ नाउ 1,700 बसेस हैज बीन डिप्लॉयड. तो ये इसमें प्लान रखा गया था. अभी मैं फेम की बात करूं, सो फेम इंडिया फास्टर अडॉप्शन एंड मैन्युफैक्चरिंग ऑफ हाइब्रिड एंड इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रोजेक्ट वॉज लॉन्च इन द ईयर 2015. बिल्कुल करेक्ट थे जितने लोगों ने 15 लिखा. तो 2015 में लॉन्च किया है इसको. नहीं, बजट वगैरह पढ़ने की जरूरत नहीं है आपके इंटरव्यू के लिए, डोंट वरी अबाउट दैट. हाँ, अगर सबसे बड़ा चैलेंज ये है, इफ इंटरव्यूज विल बी कंप्लीटेड इन जनवरी देन इट इज गुड. इफ इंटरव्यूज आर मूविंग टू फैब, अगर आईबीपीएस पीओ का इंटरव्यू फैब चला गया तो मान लो बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बजट से रिलेटेड होंगे, बिकॉज फर्स्ट ऑफ फैब विल हैव बजट इन आर हैंड. 1 फरवरी को बजट आ जाएगा हाथ में,
और उसी दिन बजट बजट आते से ही आपके इंटरव्यू के क्वेश्चंस चेंज हो जाएंगे। ठीक है, तो प्रे करो उसके पहले हो जाए, नहीं तो बजट पढ़ने के लिए तैयार। इजी है, कोई दिक्कत नहीं, मैं हूं पढ़ाऊंगा बजट। सो फेम प्रोजेक्ट लॉन्च्ड इन द ईयर 2015, इट विल रिड्यूस द कंजम्पशन ऑफ 950 करोड़ लीटर ऑफ पेट्रोल एंड डीजल, विच विल ऑल्सो सेव अप्रोक्सीमेटली 62,000 करोड़ रुपीज स्पेंड ऑन इट। फेज टू फेम इंडिया स्कीम बींग इम्प्लीमेंटेड फॉर द ड्यूरेशन ऑफ 3 ईयर फ्रॉम 1 अप्रैल 2019। तो फेम टू आपका लॉन्च हुआ था 2019 में। नेक्स्ट है, सेकेंड फेज ऑफ सारी फेस्टिवल विरासत सेलिब्रेटिंग 75 हैंड वुमेन सारीज ऑफ इंडिया बिगेन इन न्यू दिल्ली। हाथ से बनाई हुई साड़ियां होती हैं इंडिया में, पता होगा आप लोगों को। तो हैंडमेड सारीज जो इंडिया में 75 डिफरेंट वेराइटी ऑफ हैंडमेड सारीज इन इंडिया, फॉर दैट द विरासत फेस्टिवल दैट इज द सेकेंड एडिशन रिसेंटली कंडक्टेड इन न्यू दिल्ली। और यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल, यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, दे पार्टिसिपेटेड इन टू इट। तो इसमें पार्टिसिपेट किया था निर्मला सीतारमन जी ने। साड़ियां भी देखो, दो काम हो जाते हैं ऐसे में, साड़ी भी देख ली, पार्टिसिपेशन भी हो गया, राइट। सो निर्मला सीतारमन जी ने अलोंग विथ ऑनरेबल स्टेट मिनिस्टर दर्शना जरदोश मैम एंड अदर वुमेन पार्लियामेंट्रियन। तो हाँ, जितनी महिला सांसद एक साथ पहुंची। रीजन था द फेस्टिवल और सेलिब्रेशन अराउंड साड़ीज, दैट इज ऑल्सो हैंडमेड साड़ीज, राइट। मंजोत बोल रहे हैं परचेस भी कर ली, अब वो नहीं पता, मैंने पूछा नहीं परचेस किया कि नहीं किया। ठीक, प्रियंका बोलने वाली थी कि सर दैट व्हाट हैपन इफ दे आर पॉलिटिशियंस और व्हाट हैपन इफ दे आर मिनिस्टर्स और कैबिनेट मिनिस्टर्स और पार्लियामेंट्रियन, बट दे आर वुमेन्स ओनली, सो डेफिनेटली दे विल गेट अट्रैक्टेड टुवर्ड द सारीज, राइट। चलो आगे चलो, नेक्स्ट पॉइंट, हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट लॉन्चेस सीएम सुखाश्रय सहायता कोष। सो सीएम सुखाश्रय सहायता कोष लॉन्च्ड बाय विच स्टेट, हिमाचल प्रदेश। अंडर दिस दे मेड अ पूल ऑफ फंड। अंडर दिस 101 करोड़ रुपी विल बी द आउटले। मिनिस्टर्स एंड द कांग्रेस एमएलएस विल कॉन्ट्रीब्यूट देयर फर्स्ट सैलरी टू दिस फंड। तो अपनी पहली सैलरी इस फंड में डालेंगे। 40 MLA एंड 68 मेंबर ऑफ हिमाचल प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली, दे आर गोइंग टू डोनेट देयर फर्स्ट सैलरी। दिस फंड विल बी यूटिलाइज फॉर द हायर एजुकेशन ऑफ नीडी चिल्ड्रंस एंड डिस्ट्रीब्यूट वुमेन्स। तो बच्चों की शिक्षा के ऊपर इस फंड को यूज किया जाएगा। गुड इनिशिएटिव। व्हेन पॉलिटिशियंस आर डूइंग लाइक दिस, आई लिटरली फील कि हाँ यार, चलो अपना सैलरी, अपना जो इनकम है, अगर डोनेट करना, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया, वेल वेल इनिशिएटिव। सैलरी ऑफ एमएलए डिपेंड ऑन द स्टेट, स्टेट टू स्टेट, इट वेरी फ्रॉम स्टेट टू स्टेट, फिक्स नहीं होता है, बट डेफिनेटली इट विल बी अप्रोक्सीमेटली 1.1 लाख, 1.1-1.2 के अप्रोक्सीमेटली होता ही होता है। उत्तराखंड गवर्नमेंट एबॉलिश द सिस्टम ऑफ रिवेन्यू पुलिस। हाँ भाई, पटवारी जिन जिन राज्यों में होते हैं उनके लिए कहीं ना कहीं ये लाल झंडी है। सो रिवेन्यू पुलिस इज नथिंग बट द पटवारी सिस्टम। तो एक लाइन में अगर मैं पूरी कहानी बोलूं आपको, सो एट द टाइम ऑफ ब्रिटिशर्स, अंग्रेजों के टाइम पर ब्रिटिशर्स ने स्टार्ट किया था पटवारी सिस्टम। पटवारी वॉज द पुलिस बट ओनली फॉर द रिवेन्यू केसेस। तो जो टैक्स कलेक्शन वाले केसेस होते थे उनके लिए जो पुलिस डिपार्टमेंट बनाया गया था, देवर कॉल्ड पटवारीज। क्लियर, पटवारी सिस्टम इज कंटिन्यू इन द इंडिया एज एट प्लेस ऑल्सो, करेंटली ऑल्सो इट इज वर्किंग इन ऑलमोस्ट एवरी स्टेट। उत्तराखंड ने पटवारी सिस्टम को एबॉलिश कर दिया। सो नो मोर वैकेंसीज ऑफ पटवारीज विल कम इन द स्टेट ऑफ उत्तराखंड फर्दर फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स। एंड दे मर्ज्ड दिस पटवारी सिस्टम विद द स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट। तो उन्होंने क्या किया, स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट के साथ में मर्ज कर दिया है। न्यू समझ में आ गया, पटवारी सिस्टम को खत्म करके स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट जो है वो उसमें मर्ज कर दिया गया। तो स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट ही अब जो है पटवारी सिस्टम को देखेगा। चाइना बिकेम द फर्स्ट कंट्री इन एशिया, सेकेंड कंट्री इन द फर्स्ट कंट्री इन एशिया सेकेंड कंट्री इन द वर्ल्ड टू लॉन्च द हाइड्रोजन पावर ट्रेन।
आफ्टर जर्मनी चाइना बिकेम सेकेंड कंट्री इन द वर्ल्ड टू लॉन्च अ ट्रेन रनिंग ऑन द हाइड्रोजन पावर। तो हाइड्रोजन पावर पर चलने वाली दूसरी ट्रेन वर्ल्ड की लॉन्च हुई है चाइना में, पहली लॉन्च हुई थी आपकी कहां पर, जर्मनी में, बस और कुछ नहीं करना। क्रोशिया एडॉप्ट यूरो यूरो एज करेंसी इंक्लूडेड इन द यूरो फ्री पासपोर्ट क्लब। सो क्रोशिया नाउ इंक्लूडेड इन द यूरो जोन, एडॉप्टेड यूरो एज अ करेंसी, बिकेम 20th मेंबर ऑफ यूरो जोन, एडॉप्टेड यूरो एज द करेंसी एंड लेफ्ट द प्रीवियस करेंसी कूना। इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेगा स्टैटिक जीके के फॉर्म में। तो इन्होंने अपना करेंसी चेंज कर दिया है क्रोशिया ने, प्रीवियसली द करेंसी वॉज कूना, नाउ द करेंसी विल बी यूरो यूरो। एंड सेंजेन जोन विच इज अ फ्री पासपोर्ट जोन, फ्री पासपोर्ट जोन मीन्स दीज कंट्रीज कैन पास टू ईच अदर विदाउट, लाइक इंडिया टू नेपाल जाने में पासपोर्ट लगता है क्या, नहीं लगता, इंडिया नेपाल देयर इज नो पासपोर्ट। तो ये हो गया आपका फ्री पासपोर्ट जोन इन बिटवीन इंडिया एंड नेपाल, विदाउट पासपोर्ट वी कैन मूव बिटवीन दीज टू कंट्रीज। समझ में आया मेरा पॉइंट? या चलो यार आज के लिए इतना ही कर रहा हूँ, न्यूज तो बहुत सारे होते हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि हर एक न्यूज अच्छे से डिस्कस कर पाऊँ आप लोगों के साथ, बट स्टिल द नंबर ऑफ न्यूज विच आर देयर विथ मी आर मोर। चलो कोशिश करते हैं कुछ और चेंजेस करने की कोशिश करते हैं, सो वी कैन कवर मैक्सिमम न्यूज, बट डू नॉट मिस टू डाउनलोड द PDF, PDFs आर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। सो इफ एनीवन ऑफ योर फ्रेंड वांट टू जॉइन SBI क्रांति बैच बाय आदित्य सर, SBI GA क्रांति बैच बाय आदित्य सर, टेल देम टू यूज द कूपन कोड आदित्य ओनली ऑन, ठीक है, जॉइन द बैचेस बाय यूजिंग द कोड, गेट माय पर्सनल सपोर्ट, आई विल बी देयर टू हेल्प यू गाइज ऑल द टाइम व्हेनेवर यू नीड। चलिए गाइज आई विल बी मीटिंग यू गाइज बैक इन द नेक्स्ट सेशन, टिल द टाइम कीप वॉचिंग ऑल अबाउट गाइज, जय हिंद।